आलू एक ऐसी सब्जी है ना जो सबके साथ मिक्स हो जाती है और इसके बिना हर सब्जी अधूरी है। पर इससे मैं सब्जी नहीं स्नैक्स बनाने वाली हूँ। हेलो एवरीवन, आलू को मैंने गोल स्लाइस में कट कर लिया है। फिर इसमें डाला है हल्दी, नमक और लाल मिर्च पाउडर, बेसन और थोड़ा सा पानी डालकर इसको मिक्स कर लेंगे। ये मैं एक आलू का बना रही हूँ सिर्फ अपने लिए। एक ही रेसिपी को अगर बार बार एक ही तरीके से बनाओगे ना तो उसका टेस्ट बोरिंग हो जाता है, इसलिए जितनी बार बनाओ कुछ अलग ट्राई करते रहो। आलू के पकौड़े ना बहुत सारे तरीके से बनते हैं, पर उसका मेन पॉइंट पता है क्या होता है? आलू की कटिंग। जितने शेप में हम उसे कट करते हैं ना उतना ही उसका टेस्ट डिफरेंट होता जाता है। जैसे लंबे स्लाइस में कट किया तो फ्रेंच फ्राइज, गोल किया तो पकौड़े और ग्रेट किया तो टिक्की। अच्छा मुझे सच्ची बताओ, ये बात आपको पता थी या नहीं? चलो मिलते हैं फिर मेरे नेक्स्ट ब्लॉग में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। बाय बाय।